हेलो दोस्तों, वेलकम टू डिज़ाइन पैरामीटर यूट्यूब चैनल। आज हम हमारी गांधीनगर की एक साइट में आ चुके हैं जहां पर 20 फीट बाय 60 फीट का प्लॉट एरिया है। और यहां पर थोड़ी लाल पक्की मुरम आती है एक्चुअली। तो यहां पर डोबरे कम जाते हैं, तो डोबरे रोड लेवल से करीब करीब 4 से 4.5 फीट डाउन जाएंगे। और यहाँ पर पीली मिट्टी नहीं आती, यहाँ पे हार्ड मुरम आती है। ये सामने जो आप देख रहे हैं, ये हमारा यहाँ पर सेप्टिक टैंक आने वाला है। और राइट कॉर्नर में हमारा एक वाटर टैंक आने वाला है। और ये हमारे डोबरे की साइज़ भी बहुत अच्छी है, 4 बाय 4 की। थैंक यू फॉर वॉचिंग।